हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू द ग्रीन चिली चैनल। मैं विमी शर्मा आज आपके लिए लाई हूँ खांसी, कफ और पित्त के लिए एक आसान घरेलू नुस्खा। इसके लिए हमें चाहिए काली मिर्च पाउडर, नमक, हल्दी और एक नींबू। यह एक सिंपल होम रेमेडी है जो बहुत ही अच्छा रिजल्ट देती है। तो आप इस वीडियो को ध्यान से देखें और टिप्स को फॉलो करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। सबसे पहले हम नींबू लेंगे और उसे 2 हिस्सों में काट लेंगे। फिर हम उसके बीज निकाल लेंगे। देखिए, इस तरह से इसके बीज निकाल लेने हैं। अब हम नींबू पर सबसे पहले काली मिर्च पाउडर को लगा लेंगे और इसकी एक लेयर बना लेंगे। इसी तरह नींबू के दूसरे हिस्से पर भी काली मिर्च पाउडर की लेयर बना लेंगे। अब हम दूसरी लेयर इस पर नमक की बनाएंगे। और इसी तरह दूसरे नींबू पर भी नमक की लेयर बना देंगे। इसके बाद हम तीसरी लेयर हल्दी की बना लेंगे। ध्यान रहे फ्रेंड्स, हमें हल्दी अच्छी तरह से नींबू पर लगानी है। हल्दी लगाने के बाद हमें पूरे नींबू पर इसे फैलाना है, तो हम अपने फिंगर्स का भी यूज़ कर सकते हैं। देखिए, नींबू पर काली मिर्च, हल्दी और नमक की लेयर लगा देने के बाद यह ऐसा दिखेगा। अब हम इसे पका लेंगे। इसके लिए हम नींबू को गर्म तवे पर रख लेंगे और धीमी आंच पर सेकेंगे। इसे पकने में 10 से 15 मिनट लगेंगे। देखिए, इसके पकने की प्रक्रिया शुरू हो गई है और हल्दी गीली होने लगी है। हम इसे तब तक सेकेंगे जब तक हल्दी पूरी तरह गीली ना हो जाए और इसमें बुलबुले उठने लगें। देखिए, ये पकने लग रही है, बुलबुले उठ रहे हैं, लेकिन अभी हल्दी पूरी तरह से गीली नहीं हुई है, इसलिए हम इसे थोड़ा और सेकेंगे। ध्यान रहे फ्रेंड्स, हमें आंच को धीमा ही रखना है। देखिए फ्रेंड्स, इसमें बुलबुले उठ रहे हैं, लेकिन अभी हल्दी पूरी तरह से गीली नहीं हुई है, थोड़ी सी गीली होनी बाकी है, इसलिए हम इसे थोड़ा सा और पकाएंगे। अब देखिए, हल्दी पूरी तरह से गीली हो चुकी है और बुलबुले उठ रहे हैं।
और ये पक चुका है। अब हम इसे उतार लेंगे। इसे थोड़ा ठंडा होने पर हल्दी, नमक और काली मिर्च पाउडर की लेयर के साथ इसको पूरा निचोड़ कर पी लेंगे। और ध्यान रहे, इसे आप रात को सोने से पहले पिए और उसके बाद पानी नहीं पिए। इसको पीने से आपको कफ, खांसी और पित्त से छुटकारा मिलेगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद और ऐसे ही घरेलू नुस्खों और स्वादिष्ट रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल द ग्रीन चिली को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को प्रेस करें।